أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ الوجه الكريم والسلطانه القديم من الرئيس الخبيث المخبص الشيطان اللعين الرجيم وقبيله ونفله ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں سلام علیکم۔ آج کی گفتگو 22ویں قسط میں داخل ہوئی۔ آج ہم جن کے بارے میں گفتگو کرنا چاہتے ہیں ان کا نام شیخ شرف الدین مصلح الدین سعدی شیرازی سہروردی رحمت اللہ علیہ، مشہور ہوئے یہ شیخ سعدی۔ سعدی نے کہا شیخ سعدی، شیخ سعدی بس پورا نام ان کا۔ بعض نے کہا مصلح الدین نام ہے شرف الدین لقب، بعض نے کہا شرف الدین نام ہے مصلح الدین لقب۔ سعدی اور شیرازی اور سہروردی، پہلے نام پہ ذرا تھوڑی سی گفتگو ہو جائے۔ آپ کے والد کرامی کا نام جو ہے وہ عبداللہ ہے، وہ بھی شیراز کے رہنے والے تھے۔ آپ کو سعدی کہا جاتا ہے، یہ سعد سے ہے، سعد یا نسبت کی آپ کو معلوم لگتی ہے۔ سعد کی جمع سعود ہوتی ہے، سعود النجوم کہتے ہیں، تو سعود النجوم یہ 10 ستارے ہیں جن میں سے ہر ایک سعد ہوتا ہے۔ سعد عربی کا لفظ ہے، معنی ہوتا ہے مبارک، نیک، خوشبخت بھی کہتے ہیں۔ تو سعدی جو سعد سے نسبت رکھنے والا ہے۔ ویسے سعد جو ہے نا، یہ چاند کی 22ویں منزل کا نام بھی سعد ہے۔ سعد اصغر بھی کہتے ہیں، سیارہ نحید کو کہتے ہیں، سعد اکبر سیارہ مشتری کو کہتے ہیں، تو سعد لیکن خوشبختی کے معنی کیا۔ اور شیرازی، شیرازی اس حوالے سے انہیں کہا جاتا ہے کہ وہ شیراز کے رہنے والے، شیراز ان کی جائے پیدائش۔ یہ شیراز جو ہے یہ ملک ایران کا چھٹا مشہور شہر ہے۔ پرانا ایران، پرانے ایران کو فارس کہتے تھے، فارسی ہے نا، تو فارس کہتے تھے۔ اب نیا اس کا نام ایران ہے، پرانا نام اس کا فارس ہے۔ تو اس میں بھی یہ ایک عظیم صوبہ تھا شیراز۔ یہ ایران کے ساؤتھ ویسٹ میں ہے۔ 2009 کی جو مردم شماری ہوئی تو اس میں پتہ چلا کہ شیراز کی آبادی جو ہے یہ 14,55,073 تھی۔ اب تو یقیناً بڑھ گئی ہوگی۔ یہ بہت قدیم شہر ہے جہاں شیخ سعدی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے ہیں۔ اس کا تذکرہ جو ہے وہ 2000 قبل مسیح ملتا ہے، 2000 سال، اتنا پرانا یہ شہر ہے۔ لیکن اس وقت اس کا نام جو ہے یہ شیراز نہیں تھا، تو سراجس پرننسیشن ہے، سراجس جو پرانا نام جو کھدائی میں ملتا ہے یا چیزوں کے اوپر ملتا ہے، سراجس ہے۔ تو یہ سراجس جو ہے آہستہ آہستہ شیراز بن گیا، تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ یہ شیراز شیخ سعدی کا جو شہر ہے، جائے پیدائش جو ہے یہ جگہ، یہ شہر باغات کی وجہ سے، شعراء کی وجہ سے، پھلوں کی وجہ سے، ادیبوں کی وجہ سے، ایون کہ شراب کی وجہ سے، شراب بھی کہتے ہیں کہ شیراز کی بہت مشہور ہے۔ اور سب سے قدیم ترین جو شراب ملی ہے جو 7,000 سال پرانی ہے، جس شراب کا پتہ چلا ہے وہ بھی شیراز ہی سے دریافت ہوئی ہے۔ تو شیراز کو، اس علاقے کو یہ فخر حاصل ہے کہ یہ مدر لینڈ ہے، جائے پیدائش ہے حافظ شیرازی کی اور شیخ سعدی شیرازی سہروردی رحمت اللہ علیہ کی۔ تو میں نے ان کی گفتگو جو ہے وہ شروع کی ہے اس لیے کہ میں سہروردی سلسلے کی گفتگو کر رہا تھا، تو بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ شیخ سعدی جو ہیں ایک بہترین زبردست تصوف کے ماہر اور صوفی ہیں، اور سہروردی سلسلے کے اندر انہوں نے بایعت کی ہے۔ لیکن آپ کو معلوم ہے کہ جو آدمی لکھنے لگ جائے یا بولنے لگ جائے، ہم اس کی نہ تو کرامات کی طرف دھیان دیتے ہیں نہ اس کو کوئی اتنا مرتبہ دیتے ہیں۔ ہاں، جو آدمی یہ چیزیں ساری چھوڑ کر جنگل میں بیٹھ جاتا ہے، ہم لوگوں کا زیادہ تر دھیان جو ہے اس کی طرف ہو جاتا ہے۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے زیادہ تر زندگی کے اندر لکھنا اور تقاریر اس کے اندر لگایا، تو ہم ایسے لوگوں کو مولوی سمجھتے ہیں، لیکن نہیں۔ میرے نزدیک شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ سہروردیہ سلسلے کو آگے بڑھانے والے، اور شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی عوارف المعارف کو شاعری میں ڈھال کر
और उसके रंग में डबोकर कलाम लिखकर दुनिया को देने वाले ये अजीम सोहरावर्दी सिलसिले के सपूत हैं। विलादत आपकी 1184 ईस्वी में है और विसाल आपका 1283 ईस्वी में है। कुल उम्र आपकी 99 साल बनती है। कईयों ने कहा यह कि आप 108 साल जिए, कईयों ने कहा कि आप 120 साल जिए, लेकिन कम अज कम जो है 99 साल के करीब तो आपकी उम्र जो है वो बनती है। कुछ लोगों ने यहां तक कहा कि 30 साल जो है वो आपने पढ़ा है, 30 साल आपने सियाहत की है, 30 साल फिर आपने लिखा है, इस तरीके से भी उन्होंने लाइफ को तकसीम किया, लेकिन कम अज कम 99 के जो है ना वो शवाहिद जो है वो ज्यादा मिलते हैं। तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में हर आदमी जानना चाहेगा ये क्या थे। तो शेख सादी के वालिद गिरामी खुद एक सूफी हैं, इबादत गुजार, रातों को जागने वाले। तो जब घर का सरबरा जाग रहा हो तो बच्चों पर भी असर होता है। तो शेख सादी टीनेज भी ज्यादा कह रहा हूं, शायद 10 से भी, शायद क्या यकीन, 10 साल से भी छोटी उम्र है आपकी, 10 साल से भी छोटी उम्र है, लेकिन अब्बा के साथ रात को जाते हैं, इबादत करते हैं। एक दफा क्या हुआ कि अब्बा किसी खान का मिले गए, क्या ये शेख सादी को साथ लेंगे, क्योंकि खुद तो सूफी थे। तो वहां क्या हुआ, आप इबादत करते रहे, वो दूसरे जो दरवेश थे वो सो गए, वो रात भर उनके साथ जागे नहीं। और जब तहज्जुद का वक्त आया तो शेख सादी शिराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने अब्बा के साथ नमाज तहज्जुद अदा की, और जब आप मुड़ के देखा कि वो खानका के दरवेश जो है वो सोए पड़े हैं, तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह तब बच्चे हैं, अभी अभी बालिग भी नहीं हुए, तो मुंह से जुमला निकल गया, बतकादा बशरियत निकल गया, कहने लगे यार ये दरवेश सोए पड़े हैं, हालांकि बात गलत नहीं है, देखिए दरवेश सोए पड़े हैं, कम अज कम तहज्जुद के टाइम उठकर कुछ रकात तहज्जुद की ही अदा कर ले। लेकिन देखिए वही बाप ने पकड़ा, आपके वालिद गिरामी ने वही पकड़ लिया, कहने लगे बेटे काश के तू भी सारी रात इन दरवेशों के साथ सोया रहता, इबादत ना करता, ये जुमला ना बोलता, तो ये जुमला ना बोलता तो तेरा सोया रहना बेहतर था, ये तूने जो जुमला बोला है ये तुमने बहुत गलत किया। यानी बचपन में ही शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की पकड़ हो गई, और तसव्वुफ, ये तसव्वुफ है, ये है तसव्वुफ की बेस। तो इसलिए मैं शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह को बहुत बड़ा सूफी और बहुत बड़ा वली कामिल मानता हूं, सोहरावर्दी सिलसिले के बहुत बड़े वली कामिल हैं। तो ये आपकी इब्तदा है, और अब लेकिन आपको मालूम है कि अल्लाह ताला के आगे किसका जोर चलता है, परवरदिगार आलम ने इनके वालिद गिरामी को जल्दी से वापस बुला लिया। और अभी शेख सादी शिराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र टोटल 12 साल है, 12 साल उम्र है कि वालिद गिरामी दुनिया से तशरीफ ले गए। तो शिराज के उस छोटे से कस्बे के अंदर पुराना शिराज कितना बड़ा होगा, तो उस शिराज के अंदर आपके चचा की छोटी सी दुकान थी किराने की, ग्रोसरी की दुकान होती है ना जो मोहल्ले के बस खर्चे को पूरा कर दे, वो छोटी सी दुकान थी। अब चचा ने इस फैमिली को पालना शुरू कर दिया, जितने खर्चे की जरूरत होती है ये देते थे। तो एक दिन शेख सादी शिराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे चचा तेरी मेहरबानी, तूने पढ़ाया मुझे, शिराज के अंदर जितना इलम था मैंने हासिल कर लिया, चचा मैं बगदाद जाके पढ़ना चाहता हूं, मैं वहां के बड़े मदरसे में यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना चाहता हूं। वो लोग भी बड़े अजीम होते थे, कहा ठीक है भतीजे तुम जाओ, कुछ लोगों के पते कुछ बात थी वो साथ दे दिए कि जाओ ये लोग तुम्हारे काम आएंगे मदद करेंगे। तो ख्वाजा शेख सादी शिराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह शिराज से चले मदरसा निजामिया में दाखिला लेने के लिए। बगदाद में तब टॉप का जो मदरसा था, बड़ी यूनिवर्सिटी जो थी वो मदरसा निजामिया था। मदरसा निजामिया के अंदर शिराज से जो लड़का जाता था उसका खास ख्याल रखा जाता था। उसकी वजह यह थी कि अबू इसहाक शिराजी रहमतुल्लाह अलैह ये मुतवल्ली रहे हैं उस मदरसे के, इसलिए शिराज के लड़कों पर तवज्जो दी जाती थी, कोई कामिल होता था तो उसको स्कॉलरशिप भी दी जाती थी। यह फायदा मिल गया शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह को कि ये शिराज से गए थे, और दूसरा जब इन्होंने इम्तिहान दिया तो इतनी काबिलियत और जो सलाहियत इनके अंदर प्रिंसिपल साहब को मालूम हुई तो मदरसा निजामिया की इंतजामिया ने इनके लिए स्कॉलरशिप मुकर्रर कर दिया। तो मदरसा निजामिया से इतने ब्रिलियंट स्टूडेंट थे शेख सादी शिराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के बचपन ही से स्कॉलरशिप, जो ही मदरसे में दाखिल हुए आपको स्कॉलरशिप मिलना शुरू हो। उस दौर में प्रिंसिपल जानते हैं आप कौन थे, जब शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह पढ़ने के लिए गए थे मदरसा निजामिया, उस दौर में जो प्रिंसिपल थे उनका नाम है अल्लामा अब्दुर्रहमान इब्न जौजी, शेख अब्दुर्रहमान इब्न जौजी रहमतुल्लाह अलैह। ये जौजी समझते हैं आप, ये असल में
एक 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 रीजन बता रहा हूं, बहुत सी वजूहत होती है, मेरा चूंकि ये टॉपिक नहीं है। जोस कहते हैं ये इसको अखरोट को, तो जहां इनके अबाज दाद रहते थे ना, उनके घर में अखरोट का दरख्त था, तो वो जो अखरोट का जो दरख्त था वो इन्हीं के घर में था, बस पूरे मोहल्ले में किसी और के घर में था ही नहीं। तो जोजी मशहूर हो गए, एक रीजन बता रहा हूं, तो वो जोजी इस तरह मशहूर हुआ। अल्लामा अब्दुर्रहमान इब्ने जोजी रहमतुल्लाह अलैह टॉप के मुकर्रर बेहतरीन मुहद्दिस अपने दौर के, हालांकि वो दौर बड़ा जबरदस्त दौर है। अल्लामा इब्ने जोजी रहमतुल्लाह ने अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का भी दौर पाया, उनकी मजलिस में बैठ के उनकी तकरीर को सुना, और हजरत शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह तो हयात हैं अभी, आपकी अपनी खानकाह है, आप तबलीग कर रहे हैं। तो इस दौर के अंदर अब्दुर्रहमान इब्ने जोजी रहमतुल्लाह अलैह का ये आलम है कि लोग दूर दराज से आपके लिए, आपकी तकरीर को सुनने के लिए ऐलान हो जाता, आज तकरीर करेंगे असर के वक्त अल्लामा अब्दुर्रहमान जोजी प्रिंसिपल मदरसा निजामिया। तो आप जानते हो कि लोग जो है चाश के वक्त से घर से निकलना शुरू हो जाता कि अब्दुर्रहमान जोजी इब्ने जोजी रहमतुल्लाह अलैह की तकरीर सुनने के लिए जाएंगे, और जो जब लोग वहां पहुंचते तो जगह कम पड़ जाती। तो इर्द गिर्द में क्या होता कि इर्द गिर्द के जो लोग हैं वहां उनके जो वो जगह होती वो किराए पे लेते, रेंट पे लेते थे, कि वो कहता यहां बैठने नहीं दूंगा। लेकिन लोगों ने अब्दुर्रहमान इब्ने जोजी रहमतुल्लाह अलैह के लेक्चर को सुनना होता करीब से, तो दो किरात या तीन किरात, जैसे आप कहते नहीं अमेरिका में पैनी बोल देते हैं, पैसे बोल देते हैं, यानी ये दिरहम से छोटा, दिरहम से भी आगे छोटा, दिनार दिरहम नीचे, तो दो या तीन किरात देकर वो जगह लेते कि जब तक हम उनकी तकरीर सुनना है उस जगह की रेंट देते। अब इससे जैसे आजकल लोग टिकट लेकर जाते हैं लेक्चर सुनने के लिए, तो वैसे ही होगा, तो टिकट पैसे लेके जा रहे हैं लेक्चर सुनने के लिए। एक दफा फिर ऐलान हुआ कि अब्दुर्रहमान इब्ने जोजी रहमतुल्लाह अलैह का लेक्चर होगा, तो पता मालूम है कि लेक्चर रखा किस दिन, योम अरफा के दिन, और योम अरफा को आपको मालूम है कि लोग रोजा रखते हैं, योम अरफा जानते हैं, योम अरफा नामी सिराज को बोलते हैं, उस दिन लोग रोजा रखते हैं, लोगों ने रोजा रखा हुआ और आपका लेक्चर था, लोग गर्मी के अंदर बैठे थे, पंखे किराए पे मिले, पंखे किराए पे मिले, और लोग रोजे के बावजूद आपका लेक्चर गर्मी के अंदर बैठ के आपका लेक्चर सुन रहे हैं। फिर एक दफा हुआ कि हरबिया वालों ने यह सोचा कि लेक्चर रात को करवाना चाहिए, बोलो रात के वक्त लेक्चर हुआ आपका। आप जानते हैं कि कितने बंदों ने शिरकत की, 3 लाख आदमियों ने अरबिया के अंदर जब लेक्चर आपका हुआ 3 लाख आदमियों ने लेक्चर में शिरकत की, और लोग शम्मे हाथ में लेकर गए, अल्लाह अकबर जल्ला शान। तो मैं बताना यह चाहता था कि ये इतना टॉप आदमी, जबरदस्त आदमी, कि जिस दौर में हाल ही में अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और शेख शहाबुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह हैं, उसी में ये प्रिंसिपल है मदरसा निजामिया के, और उस्ताद हैं शेख सादी शिराजी सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह। और ये अल्लाह का बड़ा कर्म है, अगर शागिर्द के ऊपर इतने काबिल उस्ताद की नजर हो जाए, ये बड़ा अल्लाह का कर्म होता है। तो अल्लामा अब्दुर्रहमान इब्ने जोजी रहमतुल्लाह की खास नजर थी शेख सादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह पे, उसका अंदाजा मैं आपको मिसाल देता हूं। देखिए टॉपिक को बढ़ा तो सकते नहीं है, बस एक एक मिसाल देके आगे गुजरना होता है। शेख सादी जबरदस्त मुकर्रर थे, बचपन ही से जुमले निकलते थे आपके मुंह से, तो तकरीर करते थे बड़ी गजब की, जुमले बड़े बोलते थे बड़े गजब के, तो मदरसा में मशहूर हो गए। मदरसा में मशहूर हुए तो जो लड़के थे वो हसद करने लगे, आपने जाकर अल्लामा अब्दुर्रहमान इब्ने जोजी रहमतुल्लाह से शिकायत लगाई, हजूर ये लड़के जो है ये हसद करते हैं, मुझे तंग करते हैं। तो मालूम है उस्ताद ने क्या, उस्ताद भी सूफी, हालांकि बात गलत नहीं है, जाहिर है जब लड़के आपको तंग करेंगे तो आपको प्रिंसिपल को शिकायत लगाना है, लेकिन देखिए कि इनकी तरबियत किस तरह हो रही है, बिल्कुल तसव्वुफ के रंग में। आपने फरमाया तुम दोनों गलत कर रहे हो, वही हुआ, यानी तुम दोनों जो हो वो गलत कर रहे हो। वो किस तरह, इस तरह तुम गलत कर रहे हो कि वो हसद करके खुद को तबाह कर रहे हैं और तू उनकी गीबत करके खुद को तबाह कर रहा। फिर शहजादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह ने वहां रहकर अरबी अदब, तारीख, उसूल, कुरान और हदीस मुकम्मल पढ़ा, 30 साल तक जो है वो आप वहां रहे। आपकी तरबियत बिल्कुल तसव्वुफ के रंग में, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की तबीयत जरा शायराना थी कुछ, तो शायराना तबीयत आपको मालूम है जब होती है तो आदमी का दिल करता है समाज सुनने को, कि जो लोग शायरी करते हैं उन्हें सुने, इब्तदा के अंदर आदमी का बड़ा मन चाहता है, वो खुद शायरी करता है तो दूसरों को भी सुनेगा।
तो शहर सादी रहमतुल्लाह अलैह जो है उनका बड़ा मन करता था कव्वालों को सुनने का, बहुत सुनते थे कव्वालों को, समा बहुत सुनते थे। ये तालिब इल्मी के दौर की बात कर रहा हूं। अल्लामा अब्दुर रहमान इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह बहुत रोकते उनको, कहते समा मत सुना करो, तो ये बाज ना आते। दिल करता था कि मैं दूसरों का कलाम सुनू, और दूसरों का कलाम सुनने के लिए बेहतरीन जरिया जो है वो कव्वाल रखते थे, क्योंकि कव्वाल उस दौर में कव्वाल जो है वो लोगों का कलाम याद करके लोगों को दूसरों को सुनाते थे। एक मरतबा आप एक कव्वाल में कव्वाल की कव्वाली सुनने के लिए बैठे, और वो कव्वाल जो था उसकी आवाज और उसकी सूरत दोनों के शुरू में बद लगता था, बदसूरत था और आवाज भी भद्दी थी। वो जब आप उसकी कव्वाली सुन के उठे तो आपने अपना मामा उतारा, उतार के उसको दे दिया और कुछ दिरहम भी उसे दे दिया। किसी ने पूछा ऐसा क्यों किया आपने, कहने लगे ये इसकी करामत की वजह से इसे दे रहा हूं। कहा तो इसकी करामत क्या है, फरमा लगे मेरे उस्ताद मोहतरम मुझे जो है वो रोका करते थे, कहते थे कि तू समा ना सुना कर, तो उस्ताद की नसीहत जो ना कर सकी, इसने इसकी बुरी आवाज ने जो है वो काम कर दिखाया, मैं आज से समा से मैं तौबा करता हूं, और इसकी जो लहन दाऊदी ने जो काम किया है बस वो उसकी वजह से मैं इसको अपना अमामा और दिरहम जो है वो मैं दे रहा हूं। सादी रहमतुल्लाह अलैह इल्म हासिल करने के बाद आपने सोहरावर्दिया सिलसिले में बायत भी की। आप जब वहां मौजूद हैं उसी दौर में शहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह भी वहीं हैं, उनकी खानकाह दरिया के किनारे लोग उनके पास भी जाते, और आपका शोहरा है अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की यह दुआ है, और उनकी दुआ की वजह से आप मशहूर हुए, उनकी दुआ की वजह से आप मशहूर हुए। तो आपने उनकी महफिल में जाया करते थे, बैठते, बड़ा दिल करता कि मैं भी बात करूं, लेकिन उस दौर के अंदर पुराने दौर में जितने भी पीर थे मुर्शिद थे वो क्या करते थे कि जब देखते कि कोई यंग आया है तो उससे पूछते कि तुमने इल्म हासिल कर लिया, वो अगर बोलता कि नहीं मैंने इल्म हासिल नहीं किया तो फरमाते जाओ अभी तुम जाके कुरान और हदीस का इल्म हासिल करो फिर आके बायत करना। तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह हजरत शहाबुद्दीन सोहरावर्दी उमर सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के पास जाया करते थे, तो आप फरमाते अपनी तालीम मुकम्मल करो पहले। तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने जब अपनी तालीम मुकम्मल कर ली तो सैयद शहाबुद्दीन सोहरावर्दी हजरत शेख शुयूख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने फिर इनको बायत कर ली। तो शेख सादी शिराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह जो है फिर अपने पीर के साथ रहने लगे। आपने जब इल्म हासिल कर लिया अब आप अपने पीर के साथ रह रहे, खुशकी में तरी में हर जगह आपने अपने पीर के साथ जो है वो बहुत वक्त गुजारा और बहुत कुछ हासिल किया, उनसे खिलाफत हासिल की, और खुद इस बात का जो है वो जिक्र किया है शेख सादी शिराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने पीर का नाम लिया। बोस्तान के अंदर आप जिक्र करते हैं मरा पीर दानाए मुर्शिद शहाब, एक जगह फरूख शहाब लिखा है, दो अंदर अज फरमूद बर रुए आप यके आ के बर खेश खुद बीम मबाश, दो आ के बर गैर बद बीम मबाश, दो नसाहे मुझे मेरे पीर शहाबुद्दीन ने की, और वो किस वक्त की जब मैं कश्ती में उनके साथ जा रहा था, उन्होंने दो नसाह की, पहली तो यह नसीहत की कि कभी खुद बी ना बनो, खुद बी ना बनो, अपनी अच्छाइयों के ऊपर नजर नहीं रखो और ना ही अपनी अच्छाइयां बयान करो, और दूसरी यह थी कि बद भी ना बनो, लोगों की बुराइयां बयान ना करो। तो इससे मालूम हुआ कि शख्स सादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह सोहरावर्दी हैं, सियाहत के लिए निकले, 30 साल के करीब आपने सियाहत जो है वो कर डाली, रशिया तक गए, चाइना तक फिरे, हिंदुस्तान तक, पाकिस्तान के इलाके मुल्तान यहां तक, ये सारे इलाके जो है वो तकरीबन आप फिर के गए, 30 साल आपको लगे शाम में, इराक में, बैतुल मकदस में, दिमश्क, बहुत से इलाकों के अंदर आपने जो है वो सफर की, और इस सफर के दौरान आप कैद भी हुए, और सबसे पहले आपने अपनी सियाहत का आगाज मक्के मदीने से किया। जब आप पढ़ लिया आपने बायत खिलाफत ले ली, उसके बाद आपने सफर का आगाज जो किया वो हज से किया, सबसे पहले मक्का गए फिर मदीना गए फिर चल सो चल
शेख इसादुद्दीन फिर 30 साल तक फिर रुके नहीं, फिर सफर पे सफर, सफर पे सफर, और कभी आपको पनाह गजीनों के कैंप में रहना पड़ता, और कभी आप कैद हो जाते। तकरीबन एक मरतबा तो आप 7 साल मुसलसल कैद रहे, और कैद भी सिर्फ कैद नहीं, कैद में मुशक्कत। कैद में मुशक्कत की जिंदगी गुजारी, और वहां आपसे खंदक खोदने का काम जो है वो लिया जाता। दौरान सियाहत आपकी मुलाकात जो है वो हर किस्म के बंदों से हुई, आपकी मुलाकात चोरों से भी हुई, आपकी मुलाकात उलमा से भी हुई, आपकी मुलाकात सूफिया से भी रहती, आपकी मुलाकात ताजरों से भी रहती, आपकी मुलाकात जो है वो किसानों से हुई, आपकी मुलाकात हर किस्म के बंदों से हुई। और आने एक ही आप सुनते गौर से। और फिर एक बात और बता दो कि दौरान सियाहत सिर्फ इतना ही है कि आप लोगों से मिलते रहते थे, नहीं, बड़ी बड़ी महफिलों को आपने अटेंड किया, बड़े बड़े जलसे होते थे, उन जलसों में जाके शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह बैठते, और जो मसला तमाम मौलवियों से हल नहीं होता था, शेख इसादी रहमतुल्लाह खड़े होकर हल करते। वो लोग हैरान रह जाते कि फटे हुए कपड़े हैं ये गरीब सा आदमी, ये इतनी बड़ी इल्मी गुफ्तगू कैसे कर रहा। लेकिन उन्हें मालूम नहीं होता कि इसके ऊपर नजर है, ये फैज कहां से लेकर आए। तो शेख इसादी रहमतुल्लाह, और फिर कई जगह रुक भी जाते, रुक के, लेकिन रुक के ये बात याद रखे, रुक कर वहां तबलीग करते, दौलत के चक्कर में नहीं रहे आप, ना उसकी तरफ तो ध्यान ही नहीं दिया। तबलीग करनी है तो फ्री करना है, किसी मस्जिद में जुमा पढ़ाया, किसी जगह तबलीग कर दी, कईयों के बच्चों को पढ़ा दिया, किसी को कुछ समझा दिया, यह आपकी सियाहत के दौरान चलता रहता था। सियाहत से मुराद हरगिज यह मत लीजिए, अगर जैसे आजकल अगर कोई कहे मैं सैर पे जा रहा हूं, तो उसका मतलब क्या होता है, हम सिर्फ जाकर किसी चीज को देखेंगे, कोई बहुत मशहूर जगह है हम वहां जाकर सैर करेंगे। लेकिन शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह की सियाहत का मतलब यह हरगिज नहीं है। आपकी सियाहत का मतलब सबक को सीखना है और सबक सिखाना है। तो आपने 30 साल के अंदर जगह जगह जाकर तकारीरें की, बेवा याद रखिए। और दिमश के अंदर आप जब तकरीर फरमाते थे, आपकी तकरीरों का इतना शोरा हुआ कि लोग आपको खतीब आजम कहते थे। लेकिन यहां रुकर मैं एक बात अर्ज करना चाहूंगा, शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह में और मार्को पोलो में और इब्ने बतूता में एक कदर मुश्तरक है, वो क्या है, वो है सियाहत। फिर ना मार्को पोलो के बारे में पढ़ा आपने, पाकिस्तान के अंदर इसकी समरी याद किया करते थे, याद नहीं होती थी। मार्को पोलो, इब्ने बतूता और शेख इसादी रहमतुल्लाह, ये लोगों ने जब तजजिया किया तो ये कहने लगे जी मार्को पोलो जो है वो बड़ा, इब्ने बतूता बड़ा, शेख इसादी नहीं। मेरे नजदीक मार्को पोलो से और इब्ने बतूता दोनों से शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह अजीम है। मार्को पोलो जो है 1254 में शेख इसादी के 54 साल बाद पैदा हुआ है, शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह के 54 साल बाद पैदा हुआ है। इब्ने बतूता 1304 ईस्वी में शेख इसादी रहमतुल्लाह के 104 साल बाद पैदा हुआ है इब्ने बतूता। अब आप खुद अंदाजा लगा ले कि इन दोनों को कितनी फैसिलिटीज और कितनी आसानियां जो है वो मिली। और शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह जो है, अभी मार्को पोलो को देख लो, अब मार्को पोलो जो है उसका बाप और चचा दोनों ताजिर हैं, नाइकोलो और मैथ्यू, दोनों के दोनों चचा उसके, उसका बाप और चचा दोनों ताजिर, तो कितनी आसानी है। अगर किसी जगह पकड़ा भी गया तो आसानी इसके लिए ज्यादा है। और फिर तिजारत करने के लिए जा रहा, माल बेच रहा है, माल ले रहा है, इजाजत नामे हासिल कर रहा है, बादशाहों के पास रुक रहा है, हुक्मरानों के पास रुक रहा है, क्या मुश्किल है। तो रस्ते में लिखता भी जा रहा है तो कोई बड़ी बात नहीं है। इसी तरह इब्ने बतूता का असली नाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल्लावाती, लाम के ऊपर शब्द है अल्लावाती और तंजी बिन बतूता, इब्ने बतूता के नाम, बतूता के बेटे, ठीक है। ये मराको के रहने वाले थे और मजहब इनका मालकी था। 21 साल की उम्र में हज किया, हज के लिए निकले तो फिर 24 साल तक मराको वापस नहीं रहे, फिर इन्होंने सफर पे सफर। लेकिन एक बात आपको मैं बता दूं, इब्ने बतूता जो है किसी जगह काजी रहे, किसी जगह शाही मेहमान रहे, किसी जगह जो है वो नौकरी करते रहे, तो इनकी भी जिंदगी जो है वो अच्छी गुजरी। लेकिन शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह आप जो चले, इन तमाम से अफजल मैं उन्हें समझता हूं, वो ना तो मार्को पोलो और इब्ने बतूता की तरह आराम में रहे, तकलीफें हुई, उन कॉलेज इतनी नहीं हुई। हजरत शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह ने मुसाफत जो तय की, कभी कपड़े फटे तो कभी जूता टूटा, और कभी तो जूता है ही नहीं पांव में, नंगे पांव शेख इसादी रहमतुल्लाह अलैह सफर कर रहे, और कभी खाने को नहीं तो कभी सर छुपाने को नहीं, फिर भी कौम को सच्ची बातें दी। इब्ने बतूता की तरह अफसाने नहीं मिलेंगे आपको, इब्ने बतूता उनकी
तारीख के अंदर आपको अफसाना नगारी बड़ी मिलेगी। अब मैं अगर उसमें शुरू हो जाओ तो आप हैरान होंगे सुन सुन के। अफसाना नगारी, कमाल की अफसाना नगार थे इब्न बतूता। शेख सादी ने ऐसा नहीं किया। शेख सादी का कलाम आज भी पढ़ लीजिए, मैं दावे से अर्ज करता हूं, दावे से अल्लाह के भरोसे पर, कि आप उनकी गुलिस्तान और बोस्तान पढ़ लीजिए और पढ़ने के बाद अपने अंदर समो लीजिए, देखिए आप तसव्वुफ की तरफ किस तरह बढ़ जाए, आपकी आंखों से आंसू निकल पड़े। मैंने सिर्फ उनकी बोस्तान रात के वक्त आखिरी 3 पेजेस पढ़े हैं, मैं रोता रहा। आखिरी जिसमें वो मुनाजात करते हैं, आप भी पढ़िए, फारसी में है, उर्दू का तर्जमा भी हो चुका है, लेकिन फारसी में मजा आता है। तो इब्ने बतूता की तरह अफसाना नहीं दिया, अखलाक दिया और कहानी का एंड अखलाक पे। और आज तक जो है वो आपकी किताब जो है वो दुनिया में कई जुबानों में हो चुकी है और मदारस में पढ़ाई जाती। और शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह सफर करते करते सोमनाथ के मंदिर में भी पहुंचे, सोमनाथ के मंदिर में जाकर भेष बदल के बैठ गए और आपके अच्छे तालुकात उनके साथ हो गए। और जब महमूद गजनवी का हमला करने के बाद सोमनाथ के मंदिर का यह हाल था कि वहां उन्होंने एक हाथी के दांत का बुत बना लिया था। फिर बाद में वो बुत तो तोड़ के महमूद गजनवी ले गए थे और ये लोग उसको पूजने लगे। सुबह के वक्त सबके सब उसके आगे पूजने के लिए आ जाते और जब उसे पूज रहे होते तो वो यूं अपने हाथ उठा देता ऊपर, सौरे के साथ कहते लो हमारी दुआ कबूल हो। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा यार ये क्या चक्कर है, ये हाथ कैसे उठा देता है। आपने जब इन्वेस्टिगेशन की तहकीक की तो पता चला कि पीछे एक बंदा होता है, वो रस्सियों के जरिए से इसके हाथ को जो है वो कंट्रोल करता है। आपको बड़ा गुस्सा आया, आपने कहा कि ये शख्स अपने दीन के साथ भी वफादार नहीं है, ये लोग अपने मजहब के साथ भी वफादार नहीं है, मुशरिक तो है ही है। आपने उस बंदे को कत्ल कर दिया। तो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने सोमनाथ के मंदिर के अंदर जो लोगों को धोखा देता था उसे कत्ल किया। आप फिर वहां से चल, अल्लाह ताला ने आपके कलाम में बड़ी तसीर पैदा फरमाई, ये इनकी सबसे बड़ी करामत है। आपके कलाम में तसीर कैसे हुई? बैतुल मक़द्दस और शाम के इलाके जो है ये बड़े बाबरकत इलाके हैं। शाम के अंदर अगर आप चले जाए सीरिया में अंबिया की कबूर है, बैतुल मक़द्दस में चले जाए अंबिया की कबूर है, इनकी वजह से वहां बरकत है। आप बैतुल मक़द्दस में रहकर लोगों को पानी पिलाया करते थे, पानी उस दौर में आज भी कई जगह है जहां पानी मुश्किल है, आप पानी लेकर जाते, लोगों को वुजू करवाते, लोगों को पानी पिलाते। ये अदा अल्लाह को इतनी पसंद आई, खुद एक दिन हजरत खिदर अलैहि सलाम तशरीफ ले आए, उन्होंने न जाने हजरत शेख सादी शिराजी सुरावर्दी रहमतुल्लाह को क्या पिलाया। तो अल्लाह अकबर, जिस तरह कान से मोती नहीं निकलते, कान समझते ना वो घर, जैसे उसे मोती नहीं निकलते, इसी तरह फिर आपके मुंह मुबारक से लफ्ज निकलते और उनमें असर होता। लेकिन कान में जब मोती निकलता है तो मोती होता नहीं, उसको घड़ना पड़ता है। अल्लाह ने आपके मुंह मुबारक में इतना कमाल दिया कि जो लफ्ज निकलता था फिट जगह पर बैठता था, आप उसको हटाकर कोई और लगाएं नहीं। अल्लाह ताला ने तसीर पैदा की और इतनी तसीर अल्लाह ताला ने पैदा की, आपकी करामत है। सारी करामतें इस करामत के सामने बिल्कुल हेच, ये बात याद रखिएगा। हां, क्योंकि बाकी करामतों का फायदा एक बंदे को है और वो करामत उस दौर में थी, आगे बयान ना की तो खत्म होगी। शेख सादी शिराजी रहमतुल्लाह वो वली कामिल है कि जिनकी करामत आज तक जिंदा है। हां, यह बात याद रखिए, आपकी करामत तमाम करामतों पर हावी है और वो करामत आपकी ये दो किताबें बोस्तान और गुलिस्तान। ये करामत आपकी, बहुत से लोगों ने कोशिश की कि इन किताबों जैसी हम भी किताबें लिखें। मैं आपको मिसाल देता हूं, वैसे तो बहुत सी, एक मिसाल अमीर खुसरो का नाम सुना है, राजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के बड़े चहेते हैं अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने एक दिन देखा कि ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह गुलिस्तान पढ़ रहे हैं, शेख सादी रहमतुल्लाह की गुलिस्तान पढ़ रहे हैं। अल्लाह अकबर जल्ला शानहू, ये मैं ये करामते ढूंढता हूं। लोग तो ये ढूंढते हैं ना कि वो पानी पे चल रहे थे, गैब की बातें बता रहे थे, बकरी को दूध दिया कि नहीं, ना मैं ये ढूंढता हूं ये वाली। और असल करामत ये होती है कि शेख सादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह सुरवर्दी रहमतुल्लाह की किताब एक चिश्तियों का बादशाह जो है वो पढ़ रहा, किताब पढ़ रहे हैं, तो अमीर खुसरो कहने लगे हुजूर मैं ये सोच रहा हूं कि मैं भी इस तरह किताब एक लिख दूं इस तरह की और उसका नाम रखू बहारिस्तान। हम मुस्कुरा पड़े, कह लगे ठीक है लिखो। तो अमीर खुसरो ने वो किताब जो है वो फिर लिखना शुरू की गुलिस्तान की तरस पर, बहारस्तान किताब लिख के शेख के सामने लाके रख दी, कहा हुजूर मैंने ये किताब लिख दी। आपने किताब को पढ़ा, अमीर खुसरो की किताब को पढ़ा जो शेख सादी की किताब के बराबर लिखी थी, पढ़ा, फरमाने लगे हां फसाहत और बलागत का बहुत इस्तेमाल किया है अमीर खुसरो, तुमने फसाहत और बलागत का बहुत इस्तेमाल किया है। लेकिन एक बात तुम्हें बता दूं,
یہ شیخ سعدی شیرازی رحمت اللہ کی گلستان وہ باغ ہے کہ جس کی سیر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ ہے کرامت، یہ کرامت ہے کہ نظام الدین اولیاء فرما رہے ہیں کہ گلستان وہ باغ ہے کہ جس کی سیر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے ہیں۔ کیا مطلب؟ یعنی اس کو وہ بھی پڑھتے ہیں۔ پیر کا یہ فرمانا تھا کہ رات کو امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ نے خواب دیکھا، خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یوں تخت پر جلوہ فرما اور شیخ سعدی بالکل سامنے کھڑے ہیں ان کے، اور ساتھ میں ہاتھ باندھ کر حضرت نظام الدین اولیاء جلوہ فرما کھڑے ہیں، تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کتاب کا مطالعہ فرما رہے ہیں۔ امیر خسرو نے آگے بڑھ کر دیکھا تو وہ شیخ سعدی کی کتاب گلستان تھی۔ اللہ اکبر، یہ ہے کرامت، اس طرح کی کرامتیں ڈھونڈا کریں، یہ کرامت ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی کتاب کو پڑھ رہے۔ شیخ سعدی کا عقیدہ کیا تھا؟ ہم اکثر چیزیں یہ بھی نظر کرتے ہیں کہ ان کا عقیدہ کیا تھا شیخ سعدی کا، تو یہ بات یاد رکھیے، شیخ سعدی صحیح العقیدہ تھے، سنی تھے۔ سب سے پہلے تو وہ صوفی تھے، کیونکہ وہ شیخ الشیوخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ کے مرید اور خلیفہ، پہلی بات تو یہ یاد رکھیے گا۔ دوسری یہ کہ صحیح العقیدہ سنی تھے۔ آپ نے اگر ان کا عقیدہ پڑھنا ہو تو کریمہ، گلستان، بوستان، یہ کم از کم ترین، ویسے تو انہوں نے بہت سی کتابیں لکھی، دیوان لکھا اپنے غزلیات، اس میں 3 جلدوں پہ، تاریخ عباسیہ ہے، تاریخ بغداد 8 جلدوں میں کہتے ہیں، تصوف میں چند مسائل لکھے ہیں، قصائد عربی اور فارسی زبان میں قصیدے لکھے ہیں، جزائر افریقہ 4 جلدیں ہیں اس کی، کہتے ہیں کہ یہ بھی ان کی کتابیں ہیں۔ لیکن سب سے زیادہ شہرت جو ملی وہ شیخ سعدی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب، یہ گلستان اور بوستان دونوں کتابوں کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا۔ یہ دونوں کتابیں کرامات کا مجموعہ ہیں۔ وہ لوگ کہ جن کو آپ خواجہ کہتے ہیں، کتب کہتے ہیں، شیخ کہتے ہیں، آپ غوث کہتے ہیں، وہ سب ان کی کتابوں کو پڑھتے رہے، صرف ان دو کرامتوں کو لاکھوں لوگوں نے پڑھایا، کروڑوں لوگوں نے پڑھا، لاکھوں لوگوں نے اس کو چھاپا، ان دو کرامتوں کو، گلستان اور بوستان۔ گلستان نثر میں ہے، بوستان نظم میں ہے، وہ شاعری میں ہے، اب تو نیٹ کے اوپر بھی مل جاتی۔ جتنا یہ دو کتابوں کو، یہ جو فارسی کی دو کتابیں ہیں، جتنا اس کو پڑھا گیا ہے، فارسی کی کسی اور کتاب کو اتنا نہیں پڑھا گیا، اور جتنا ان کو چھاپا گیا ہے، شاعری کسی اور کتاب کو، فارسی کی اور کسی کتاب کو جو ہے وہ چھاپا گیا۔ یہ اس سہروردی ولی کامل کی کرامت ہے۔ اور ایک کرامت اور بتا دوں آپ کو، یہ دونوں کتابوں کو جب آپ پڑھ لیں تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے موضوع کس کو بنایا؟ اخلاق اور نصیحتوں کو۔ اس میں آپ اخلاق بیان کرتے ہیں اور نصائح، نصیحتیں کرتے ہیں، اور سب سے بور یہ ٹاپک ہے۔ آپ اگر اپنے بچے کو جا کے دیکھ لیجئے، آپ اس کو کچھ اور سناتے رہے ایکٹیو رہے گا، جب آپ اس کو نصیحت کرنے لگ جائیں تو بور ہونا لگ جائے، آپ کی بات کی طرف بہت کم توجہ دے گا۔ تو اخلاقیات اور نصائح، یہ انتہائی ایسا بھاری ہے کہ آدمی توجہ سے نہیں سنتا، لیکن یہ کرامت ہے شیخ سہروردی، شیخ سعدی شیرازی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی کرامت ہے کہ ٹاپک آپ نے وہ بنایا کہ جس کو لوگ توجہ سے سنتے نہیں ہیں، لیکن کتابوں کے اندر وہ اللہ تعالیٰ نے اثر بھر دیا کہ دونوں کتابیں پڑھتے ہوئے آدمی بور نہیں ہوتا، آدمی کی کشش بڑھتی چلی جاتی، یہ ہے کرامت۔ تو اصل کرامت جن کا وہ کرنا، شبد دکھانا نہیں ہے، اصل کرامت شیخ سعدی کی یہ۔ اس لیے مولانا سعید انصاری نے یہ کہا تھا، انہوں نے یہ کہا، در شیر سہ کس پیمبرند، ہر چند کے لا نبی آبادی، اب یا تو قصیدہ و غزل را، فردوسی و انوری وسادی۔ وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ حضور کے بعد نبی نہیں ہے، لیکن شیر کے اندر یہ تین جو ہیں یہ پیغمبر ہیں، لفظ پیغمبر استعمال کیا انہوں نے، لیکن اقرار کیا کہ حضور کے بعد نبی نہیں ہے۔ ابیات، قصیدہ اور غزل، فردوسی، انوری اور سعدی، یہ تین شاعر، لیکن میں عرضیہ کرنا چاہوں گا کہ ان تینوں سے، یہ جو دو ہیں ان دونوں سے شیخ سعدی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ افضل ہیں۔ وہ کیسے؟ باقی شعرا کے اندر ایک باہر سے خوبی اندر داخل ہے، حسن ہے لیکن لگا رہی ہے، فردوسی سے کہ شاہنامہ جو ہے اسے رمزیہ قصے نکال دو تو کچھ نہیں، ختم، مثنوی جو ہے اس کے اندر سے شرعی احکامات برنگ تصوف نکال دو تو ختم، حافظ شیرازی جو ہیں ان سے رنگ غزل نکال دو تو ختم، لیکن حافظ، لیکن شیخ سعدی شیرازی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کے اندر اثر ہے، اندر حسن لذات ہی، اندر خوبی ہے۔ اللہ اکبر جل شان،
اور مقبولیت کی یہ دلیل ہوتی ہے کہ دوسرے اتباع کریں، لوگ چاہیں کہ ہم بھی اس جیسا کلام بنائیں۔ تو شیخ اسعدی سہروردی رحمۃ اللہ کی یہ کرامت ہے کہ لوگوں نے یہ چاہا کہ ہم اس جیسا کلام لکھیں، جیسے امیر خسرو نے، بہارستان، مولانا نظام گنجوی، سکندر نامہ، شیخ علی حسین، ان لوگوں نے کوشش کی کہ ہم ان کے برابر لکھیں، اور بھی بہت سے لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت مرتبہ اور کمال حاصل کی لیے۔ انسان کو اچھے لوگ مل جائیں اپنی ابتدائی زندگی کے اندر تو باقی زندگی بڑی کامیاب گزرتی۔ شیخ اسعدی رحمۃ اللہ علیہ بغداد میں جب داخل ہوتے ہیں تو اس وقت شیخ الشیوخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ کی عمر تقریباً 62 سال ہے، ان کے ساتھ بھی بہت وقت گیا، 62 سال اس وقت عمر۔ تو شیخ شہاب الدین رحمۃ اللہ علیہ وہ ملے، علامہ عبد الرحمن جوزی رحمۃ اللہ علیہ مل گئے، ایسے لوگ جب مل گئے تو اب اور کیا چاہیے، انہی کا اثر تھا کہ جو اثر ان کے کلام میں ظاہر۔ تو جب آدمی عروج پہ جاتا ہے تو مخالف بھی تو آتے ہیں، ایک صاحب آپ کی بڑی مخالفت کیا کرتے تھے، تو شیخ اسعدی کہ اس مخالف نے گراف کیا دیکھا کہ آسمان کے دروازے کھلے ہیں اور فرشتے آ رہے ہیں نیچے، تو اس آدمی نے پوچھا کہ یہ نور جو تم نے بھرا ہوا ہے تباہ پہ کیا کیوں لا رہے ہو؟ کہنے لگے سعدی شیرازی نے ایک شعر لکھا ہے اور اللہ کو بڑا پسند آیا ہے، تو یہ اللہ کی طرف سے اس کو نور دیا جا رہا۔ اور وہ شعر کون سا تھا؟ برگے درختان سبز در نظر ہوشیار، ہر ورق دفتریس معرفت کردگار۔ سبز درختوں کے پتے ایک عقلمند آدمی کی نظر میں، ہر ورق جو ہے وہ دفتر ہے خدا تعالی کی معرفت کا، ہر ورق جو ہے اس کا پتہ دیتا۔ اس شعر کے اوپر پروردگار عالم نے نور کے تباق بھیجے شیخ اسعدی رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ کرامتے ہیں، انہیں ڈھونڈا کریں، ان کرامتوں سے آج کروڑوں لوگ فیض یاب ہو رہے ہیں اس کرامت سے۔ اور شیخ کی شہرت اپنے ہی دور میں ہو چکی، عالم اسلام میں ہو چکی تھی، جو جو جہاں جہاں مسلمان رہتے تھے آپ کی شہرت ہو چکی، آپ کا کلام بڑا مقبول ہوا، لوگ ضرب المثل مثالیں بیان کرتے، آپ کے کلام کو اپنی تقریروں میں استعمال کرتے، دعاؤں میں آپ کے کلام کو بولا جاتا۔ گناہ آیت از بندہ خاک سار، با امید عفو خدا وندگار، فقیرم بجرم گناہم مگیر، غنی را تراہم بود بر فقیر، نہ گویم بزرگی و جاہم ببخش، فرو ماندگی و گناہم ببخش۔ مجھے بزرگی نہیں چاہیے نہ ہی جاہ و جلال چاہیے، فرو ماندگی و گناہم ببخش، پروردگار عالم بس گناہوں کی معافی چاہیے، تو میرے گناہ معاف۔ لوگ اپنی دعاؤں میں ان کے چولے بولنے لگے، کریما ببخش آئے بر عالما، کہ ہست مسیر کمند ہوا، ندار ایم غیر از تو فریاد رس، تو ہی آسیارا خطاب شو بس۔ یہ میں نے اپنے ابا پیر طریقت راہبر شریعت طالب حسین شاہ رحمت اللہ علیہ سے یہ میں نے یاد کی، وہ مجھے پڑھایا کرتے تھے بچپن میں، کریما ببخش آئے بر عالما، کہ ہست مسیر کمند ہوا، ندام میں غیر استو فریاد رس، تو ہی آسیارا خطا بخش بھائی، یہ کریمہ میں نے انہی سے پڑھا۔ اللہ اکبر، ان کی شہرت کا میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ شیخ اسعدی شیرازی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی لطافت، اللہ اکبر، خطابت، فصاحت و بلاغت، سلاست عبارت، اتنا چرچا۔ ایک مرتبہ آپ کاشغر گئے، شیراز سے کاشغر چلے گئے، کاشغر کہاں ہے؟ ابھی آپ کو کاشغر ڈھونڈنا ہو تو آپ بھی، کاشغر چائنا میں ہے، تاجکستان کے بارڈر پہ لگتا ہے، تقریباً شیراز سے 1500 کوس مائل دور اس دور میں بنتا ہوگا۔ آپ جامع مسجد میں تشریف لے گئے، جامع مسجد میں گئے تو ان دنوں میں خوارزم، سلطان خوارزم اور چنگیز خان دونوں کے درمیان جو ہے وہ ابھی بات چیت چل رہی تھی، اور جنگ ذرا تھوڑی دیر کے لیے بند ہوگی، تو لوگوں نے یہ کہا کہ صلح ہو گئی آپس میں۔ تو جو ہی شیخ اسعدی رحمۃ اللہ علیہ مسجد میں داخل ہوئے تو ایک لڑکا جو ہے وہ فائل و مفعول کی باس کو پڑھ رہا تھا، تو وہ پڑھ رہا تھا زارا با زید اور عمرن، یہ زید اور عمر یہ لفظ جو ہے نا علم الناب علم الصرف جب آپ پڑھیں گے تو یہ اکثر مثالوں میں یہی نام استعمال ہوتے ہیں، زارا با زید و عمرن، زارا با فعل، زید و فائل، عمرن مفعول، یعنی مطلب یہ کہ زید نے عمر کو مارا۔ آپ بڑے لطیف تھے، اس کے کہیں کہنے لگے یار، وہ نہیں پہچانتا تھا، کہنے لگے بچے
ख्वारज़म सुल्तान ख्वारज़म में और चंगेज में सुलह होगी, लड़ाई बंद होगी, ये ज़ैद ने अभी तक लड़ाई बंद नहीं की। लड़का बड़ा महसूस हुआ, कहने लगा बाबा यहां के लगते नहीं हो, कहां से आए हो? कहा शिराज से आया हूं। लड़का एकदम खड़ा, कहने लगा शिराज से आए हैं तो शेख सादी के कोई कलाम सुनाए ना। तो आपने बर्जस्ता अरबी का कलाम सुना दिया, शेर बना के। कह लगा नहीं नहीं अरबी नहीं, फांसी सुनाइए, शेख सादी की अपनी जुबान, फांसी सुनाइए। आपने कलाम सुनाया तो कहने लगा ये तो मैंने नहीं सुना हुआ, मैं तो उनका सारा कलाम जानता हूं। तो सुना हुआ कैसे होता, शेख सादी ने उसी वक्त बर्जस्ता बना के तो सुनाया था, नया कलाम था बिल्कुल। कहने लगा वाह बड़ा अच्छा आपने कलाम सुनाया है। शेख सादी रहमतुल्लाह ने नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद आप तशरीफ ले गए। गुफ्तगू हो रही थी कि शेख सादी काशगर में तशरीफ लाए थे और चले गए। लड़का पूछता कब आए थे, और जब तहकीक की तो मालूम हुआ कि जो उससे बातें कर रहे थे वही शेख सादी थे। लेकिन क्या हुआ कि दिन से वक्त रात, रात से आगे दिन हो चुका, अब वो बहुत दौड़ा लेकिन शेख सादी को वो पा ना सका। लेकिन मिसाल ये इसलिए वाकया सुना है कि आपको मालूम हो जाए कि शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह अपनी जाहिरी हयात के अंदर ही आलम इस्लाम में मशहूर हो चुके थे। रशिया तक, चाइना तक, हिंदुस्तान तक, मुल्तान पाकिस्तान तक मशहूर हो चुके। बल्कि मुल्तान के हाकिम ने तो कई दफा बंदे भेजे कि हुजूर मेरे पास आ जाइए, जितनी दौलत चाहेंगे, जितना इलाका चाहेंगे, मैं खान का बना के दूंगा, उसके इसके नजर गाऊं कर दूंगा। आपने फरमाया नहीं, मैं बूढ़ा हो चुका हूं, अब मैं इतना सफर नहीं कर सकता, तेरा शुक्रिया। शेख सादी रहमतुल्लाह ने शादी की कि नहीं की? शादी जबरदस्ती की, खुशी से शादी नहीं की हमने। वो कैसे कि अक्सर आपका तरीकाकार यह होता था कि कभी कभी आप शेर को छोड़कर जंगल में चले जाते थे, वहां जाके चिल्ला काटते थे। सूफिया कराम का जो तरीका, मेडिटेशन, मुराकबा, बैठे रहना, लोगों से हट जाना। आप दिमश्क में जब थे हलब, तो आप लोगों से हटकर जंगल में चिल्ला काट रहे। ईसाइयों की आर्मी गुजरी, उन्होंने समझा ये जासूस है, उन्होंने पकड़ के अंदर कर दिया। लेकिन पता चल जाता है कि आदमी जासूस नहीं है। आप अपनी इबादत में लिखने में लगे रहते, तो उन्होंने क्या किया कि छोटी सी छूट दे दी। आम फौजी जहां काम करते थे वहां शेख सादी को लगा दी। खंदा खोद रहे हैं, एक दिन करीब से हलब का रईस गुजरा, एक बड़ा अमीर आदमी, उसने देखा, कहने लगा मैं इस बंदे को कहीं देखा हुआ है। तो शेख सादी रहमतुल्लाह बड़ी बड़ी महफिलों में तकरीर किया करते थे और मसाइल को हल किया करते थे, तो उस रईस ने कहीं देखा, वो करीब गया, लगा आप यहां कहां? कहने लगे बस यहां इन्होंने कैद कर लिया, समझते हैं कि मैं फौज का आदमी हूं। जाकर बात की फौजियों से, बताया कि ये तो बुजुर्ग आदमी है, ये तो तकरीर करते हैं, ये तो राइटर है, अदीब है, तुम्हें क्यों पकड़ लिया इनको? 10 दिनार देकर शेख सादी रहमतुल्लाह को वहां से आजाद करवाया, घर लाए, घर लाके अपनी बेटी की शादी जबरदस्ती कर दी, 100 दिनार महर मुकर्रर किए। और जब बीवी को ये मालूम होता है ना कि मेरा खामत जो है वो मेरे खानदान से छोटा है, मेरा खामत जो है उसके ऊपर मेरे खानदान के एहसानात हैं, तो फिर वो बाज़ुकात बदतमीजी पर भी उतर आती। यही वजह है कि अजीम लोग जो होते हैं वो कभी अपनी बेटी को ये बावर नहीं करवाते, वो हमेशा यही कहते हैं कि ये तुझे इसकी इज्जत करना है, और हम लोग भी इनकी इज्जत करते हैं। लेकिन यही फितरत कार फरमा हुई। शेख सादी रहमतुल्लाह की बीवी एक दिन पूछती, तुम जानते हो तुम्हारा क्या मकाम है? मेरे अब्बा ने तुम्हें आजाद करवाया, वरना तुम वहीं क्या रहते? तो मेरे अब्बा ने पैसे दे के तुम्हें आजाद करवाया। शेख सादी रहमतुल्लाह की फिर लताफत की हिस जो है वो पड़ गई, फरमाने लगे हाँ सही कहती हो, 10 दिनार के इवज आजाद करवाया और 100 दिनार के इवज आपकी हाथ फरोख्त कर दिया। तो मैंने बड़ी तहकीक की, लेकिन उनको खबरें वाहत टाइप की चीज ही मिली है कि आपका एक बेटा भी था, लेकिन वो बचपन में ही फौत हो गए, और उसकी उसके फौत होने के बाद आपको एक बड़ा धचका लगा। आपके अकायद जब हम जानना चाहते हैं, क्योंकि आदमी की अकायद का पता ना चले तो ताबेदारी और पीछे चलना बड़ा मुश्किल हो जाता। वैसे तो आप पोस्तान और गुलिस्तान पढ़ लीजिए, करीमा पढ़ लीजिए, लेकिन फिर भी बात को वाजे करने के लिए, रिमाइंडिंग के लिए मैं आपको बता देता हूं। सहीहुल अकीदा सुनी, 2 बंदों के बारे में मैं बड़ा हैरान होता हूं। एक शेख सादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह का और एक लाल शहबाज कलंदर। आप जानते हो लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह का असल नाम क्या है? सैयद उस्मान मरवदी रहमतुल्लाह, उस्मान। और कब्जा किनका? अहले तशय्यो का, जो हजरत उस्मान को नहीं मानते। इसी तरह शेख सादी शिराजी सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह, आप चारों सहाबा को मानने वाले, सूफी, सोरावर्दी, मुरीद, और कब्जा किसका? ईरान, अहले तशय्यो। तो ये क्या कम करामत है कि मसलक दोनों का सुन्नी है और दोनों के जबरदस्त फॉलोअर जो है वो अहले तशय्यो हैं,
कि जो टोटली बिल्कुल उलट है, ये इनकी दोनों की करामत। सहाबा के बारे में शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह का क्या अकीदा है, आप फरमाते हैं नुखुस्तीन अबू बकर, नुखुस्तीन कहते हैं इब्तदाई पहला सबसे पहले, नुखुस्तीन अबू बकर पीरे मुरीद, उमर पंजाए बरपेच दियो मुरीद, सबसे पहले बूढ़े अबू बकर रदी अल्लाह ताला मुरीद है हजूर के, उसके बाद दूसरे सरकश शैतान का पंजा फेरने वाले हजरत उमर रदी अल्लाह ताला दूसरे नंबर, खिरतमंद उस्मान शब जिंदादार, अकलमंद हजरत उस्मान रातों को जागने वाले तीसरे नंबर, चहारम अली शाह दुलदुल सवार, चौथे मौला अली शेर खुदा है कि जो दुलदुल पे सवारी करते हैं बादशाह। देख लिया आपने चारों की जो अफजलियत है वो वाजे कर दी आपने, तो चारों सहाबा को मानने वाले सही अकीदा सुनी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सहाबा को मानते हैं तो अहले बैत के मुनकर हैं। अहले बैत के बारे में शेख सादी शराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह ने जो कह दिया वो कमाल हो गया, हर एक की दुआ का ये जुज्व है हिस्सा है, खुदाया बहके बनी फातिमा के बर कौले ईमा को नम खातिमा, अगर दावतम रद को नी बर कबूल, मनो दस्त दामा ने आले रसूल, ये तो दुआ का हिस्सा बन गया। अल्लाह ताला मेरे खुदा बीबी फातिमा की औलाद के सदके मेरी दुआ को कबूल कर ले, और दूसरा बड़ा गजब है दुआ तू कबूल करे या रद्द करे। अब मैं ये नहीं सोचता क्यों, मनो दस्त मन मैंने, मैं दस्त मैंने हाथ, मैं हूं मेरा हाथ व दामा ने आले रसूल और आले रसूल का दाम, बस ये काफी है, मैं हूं और मेरा हाथ, मनो दस्त मैं हूं और मेरा हाथ व आले रसूल व दामा ने आले रसूल, व दामा ने आले रसूल, मनो दस्तो दामाने आले रसूल, सुन्नत की अहमियत को वाजे करते हो। अक्सर जो सूफी बनते हैं बड़े बड़े और अगर थोड़ा सा इलम भी आ जाए तो नबी की सुन्नत से एराज करने लग जाते हैं। शेख सादी शराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह वक्त का वली है, कुतुब है, आप जैसी करामत मैंने कम ही लोगों की करामते देखी, और नबी की सुन्नत के बारे में क्या कहा, खिलाफ पैगंबर कसेरा गजी कि हर किस बमंजल नखाहत रसी, जो भी आदमी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ चलेगा वो कभी भी मंजिल पे नहीं पहुंचेगा, इससे बढ़कर और सुन्नत की इत्तबा के बारे में क्या जुमला हो सकता है। इमाम रसूल पेशवाए सबील, अमीने खुदा महबते जिब्रील, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलों के इमाम हैं और पेशवाए सबील हैं यानी रस्ते के हादी हैं, अमीने खुदा खुदा की अमानत को देने वाले हैं, महबते जिब्रील जिब्रील उनके ऊपर आते हैं, अकीदा वाज़े हो गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास तवज्जो थी शेख सादी शराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह, और ये तो हम चाहते हैं, क्यों ये काम कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि सरकार की तवज्जो हम पर हो जाए। शेख सादी का जुमला, कुछ लोगों के जुमले ऐसे होते हैं कि अल्लाह अकबर, आपका एक कमाल का जुमला है बलगल उला बिकमाले, ये जो रुबाई है बलगल उला बिकमाले कशफत दुजा बिजमाले हसनत जमी व खिसाले, क्या परफेक्ट जुमले हैं खुदा का, थोड़े लफ्ज बहुत माना, बड़ा माना, बहुत मफाहीम और मानी बेशताहाशा, ये कमाल होता है और अल्लाह की अता होती है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि शायर जब कलाम लिख रहा होता है तो एकदम से अवरुद्ध बंद हो जाती, वो उसके लिए बहुत तकलीफ दे सूरत हाल होती है, बहुत तकलीफ दे। शेख सादी शराजी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह ने जब ये लिखा बलगल उला बिकमाल ही कशफत दुजा बिजमाल ही हसनत जमी व खिसाल ही, चौथा होगा तो पूरा होगा ना, सोचते रहे क्या लिखूं के पूरा हो जाए, क्या लिखूं के पूरा हो जाए। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया सादी क्यों नहीं लिखता सल्लू अलैहि व आलिहि, परफेक्ट देखिए सल्लू अलैहि, ये है मेरे नबी की तवज्जो शेख सादी, इसको करामत कहते हैं। ये करामतें चाहिए आज के दौर में, हमें अखलाक चाहिए, कैसे लाइफ गुजारनी है ये चाहिए, वो आसान तरीके से हमारे जहन के अंदर बैठ जाए इसकी जरूरत है, और ये हमारे औलिया इकराम के पास है, हमें अखलाकियात में नितशे को देखने की जरूरत नहीं है, गोटा को देखने की जरूरत नहीं है, हमें अंग्रेजों को देखने की जरूरत नहीं है, हम कोई यतीम नहीं है, हमारे पास औलिया इकराम ने सब कुछ हमें दे दिया हुआ है, इसलिए हमने यह सिलसिला शुरू किया, आप भी मेरे साथ मिलिए आगे तक पहुंचाइए। हम सारा डिटेल से तो नहीं बयान कर सकते, लेकिन अगले को बता तो सकते हैं कि तुम अपनी अपनी सोच के दायरे को इधर इधर लेकर आओ, इस इधर इधर तवज्जो करो। अब जो जिंदा होता है दुनिया से उसने चाना भी होता ही, सात जंगी के बाद उसका बेटा हाकिम शराज, हाकिम बना शराज का, तो नक्शा बदल गया, अदल इंसाफ खुशहाली बागात मसाजिद मदरसे, अल्लाह अकबर, लोग खुश हो गए,
शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फिरते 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 बूढ़े हो चुके, दिल में अपने वतन को जाने की आरजू हुई, मैं अपने वतन को जाऊंगा। लोगों को मालूम हो गया शेख सादी आ रहे हैं, शहर को सजाया गया, शहर को सजाया गया। आप शाम इराक अस्फहान से होते हुए 60 से भी ऊपर आपकी उम्र हो चुकी, होते हुए आप शहराज पहुंचे, पूरा शहर उमड़ आया कि शेख सादी आ गए। इस्तकबाल इस तरह हुआ कि जैसे किसी बादशाह का इस्तकबाल होता, लोग आपके पास आके बैठते, हाकिम भी आपके पास आता, सब लोग आके, एक खान का बना दी गई, एक हुजरा आपके लिए शानदार बनाया गया। अब आप हुजरे के अंदर ज्यादातर रहने, गौर करते, तदब्बुर करते, तफक्कुर करते, लिखते, बतलाते, कोई पूछने आता, अशआर की तस्हीह के लिए आता, अशआर सही करते, सीखने के लिए आता, सिखाते। दूर दराज से लोगों की भी पयाम आते, लिख कर तारीफ तो भेज देते मगर जा ना पाते। फिर एक दिन शवाल और जुमेरात की रात, सुबह जुमा है, शब जुमा 691 हिजरी, उसी हुजरे में दुनिया से रुखसत हो, तो आपका मजार जो है वहां बनाया गया। उस मकाम का नाम अब सादिया है, अहले शिराज हफ्ता में जरूर एक बार जाके फातिहा पढ़ते। ईरान की गवर्नमेंट थी तो एक अजीम अमारत और कब्र बन गई। आज आप देखें जाके शिराज में शेख सादी, आप हैरान हो जाएंगे, यकीन जानिए आप हैरान हो जाएंगे। शेख सादी की कब्र देखकर और वो पूरा कॉम्प्लेक्स देखकर बेहरकत हो जाते। ये ईरान की गवर्नमेंट थी कि जिसने उसकी प्रोटेक्शन कर, और अगर आज ये किसी इस्लामी मुल्क और किसी मुल्क में होता, पाकिस्तान में या किसी और जगह होते, तो या तो ये कब्र उड़ा दी गई होती, तो या फिर अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह की तरह किसी एक कोने में होती, कोई बंदा जाता ही ना देखता। ईरान की गवर्नमेंट ने उनकी कब्र को जो है वो संभाल के रखा कि दुनिया देखती है और उन्हें याद आता। और आप सबके लिए एक गुजारिश, अगर आप चाहते हो लोग आपकी गुफ्तगू ध्यान से सुने, गुलिस्तान और बोस्तान इंग्लिश में भी मिलती है, उर्दू में भी मिलती है, फारसी में भी है, अब तो नेट के ऊपर है, रोज की 2-3 लाइनें जरूर पढ़िए, फिर देखिएगा आप जब बोलोगे तो लोग अशश कर उठेंगे और आपकी जिंदगी चेंज होने लग जाए। मैं तो फातिहा पढ़ चुका, आप भी उनके लिए फातिहा पढ़ दीजिए, और अपने बच्चों को दूसरी स्टोरीज की बुक की नहीं, गुलिस्तान और बोस्तान लाके दीजिए और उन्हें खुद पढ़कर सुनाइए, फिर देखिए कि लाइफ कैसे चेंज होती है। इजाजत दीजिए, वाह अलहमदुल्ला रब्बिल आलमीन।